नमस्ते। हमारे चैनल में आप सभी को स्वागत है। आज मैं काढ़ा बनाने जा रही हूँ। सर्दी जुकाम के लिए काढ़ा बहुत फ़ायदेमंद है। अभी मैं बाहर जाते हैं, थोड़ा डर सा लगा रहता है। घर आइए, एक काढ़ा बनाइए, पीजिए, बहुत अच्छा है। ये मैं आपको आइटम इतना दिखा रही हूँ। मैं गैस जलाई। मैं इसमें 3 कप पानी लूँगी। 3 कप पानी के खौला के 1.5 कप करना है। अभी मैं आपको आइटम डाल के दिखाऊंगी। तो 3 कप पानी डाल रही हूँ, फिर से दिखा रही हूँ मैं आपको। बना के एक बार पीजिए, बहुत अच्छा है। पानी गुनगुना हल्का हो जाए फिर आप डालना शुरू करिए। अदरक है, काली मिर्च है जिसमें मैं कूट के डाली हूँ, लौंग है 4-5, तुलसी पत्ता है 4-5 जो भी है, थोड़ी तेज पत्ता है टुकड़ा, 1 इलायची है, दालचीनी है, गुड़ है। गुड़ के जगह पर आप हनी भी डाल सकते हैं। कम पीते हैं मीठा। थोड़ी हल्दी डाली हूँ। एक कच्चा हल्दी भी आप कद्दूकस करके डाल सकते हैं। अदरक भी मैं कद्दूकस करके डाली हूँ। इसका कलर और फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। मेरा काढ़ा तैयार हो गया। अब चाहिए तो गरम गरम पीजिए, न थोड़ी 2 सेकंड के लिए ढक भी दीजिए। ये बहुत अच्छा है। गले के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। थैंक यू।